क्या आप अपने स्मॉल फैमिली के लिए एक एनर्जी एफिशिएंट और पावरफुल वॉशिंग मशीन ढूंढ रहे हैं? ये शानदार IFB फ्रंट लोड वॉशर 5 स्टार रेटिंग के साथ आता है। इसका प्रीमियम डिजाइन, स्मार्ट कंट्रोल्स और एडवांस्ड वॉश टेक्नोलॉजी आपके कपड़ों को लंबे समय तक एकदम फ्रेश और सेफ रखते हैं। फीचर्स की बात करने से पहले, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। पावर स्टीम एंड एडवांस 3D वॉश टेक्नोलॉजी। इस मशीन में बेहतरीन 2x पावर स्टीम साइकिल मिलता है जो कपड़ों से रिंकल्स को कम करता है और 99.99% जर्म फ्री वॉश एश्योर करता है। इसके साथ मौजूद एक्वा एनर्जी फीचर पानी को सॉफ्ट बनाता है जिससे डिटर्जेंट एक्शन काफी बेहतर हो जाता है। 3D वॉश टेक्नोलॉजी पानी का स्ट्रॉन्ग फ्लो बनाती है जिससे बेहतरीन डीप क्लीनिंग मिलती है। क्रेसेंट मून ड्रम डिजाइन एंड स्मार्ट कंट्रोल्स। आपके डेलिकेट कपड़ों की सेफ्टी के लिए इसमें स्पेशल क्रेडल वॉश प्रोग्राम और स्टेनलेस स्टील क्रेसेंट मून ड्रम दिया गया है जो फैब्रिक को डैमेज से पूरी तरह बचाता है। इसके एडवांस्ड कंट्रोल पैनल पर टाइम सेवर, ऑटो डायग्नोसिस, वोल्टेज प्रोटेक्शन और लॉन्ड्री एड जैसे शानदार स्मार्ट फीचर्स मौजूद हैं जो आपके डेली रूटीन को काफी आसान बनाते हैं। इनबिल्ट हॉट वाटर वॉश एंड मल्टीपल प्रोग्राम्स। कपड़ों से जिद्दी दागों को आसानी से हटाने के लिए इसमें इनबिल्ट हीटर के साथ हॉट वाटर वॉश का बेहतरीन ऑप्शन दिया गया है। साथ ही इसमें 10 अलग अलग वॉश प्रोग्राम्स मिलते हैं जिन्हें आप कपड़ों के मटेरियल और क्वांटिटी के हिसाब से आसानी से सिलेक्ट कर सकते हैं। ये हर तरह के फैब्रिक के लिए शानदार एफिशिएंसी देता है। ट्राई शील्ड प्रोटेक्शन वारंटी एंड रिलायबल सपोर्ट। लॉन्ग टर्म टेंशन फ्री उपयोग के लिए ये ट्राई शील्ड प्रोटेक्शन के साथ आता है। इसमें 4 इयर्स की मशीन वारंटी, 10 इयर्स की मोटर वारंटी और 10 इयर्स का स्पेयर सपोर्ट मिलता है। इसके अलावा IFB केयर के जरिए 24x7 हेल्प और डोर स्टेप ऑन-साइट रिपेयर्स की बेहतरीन सुविधा मिलती है जो इसे घर के लिए एक रिलायबल इक्विपमेंट बनाती है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।